बच्चों, आज एक नए दिन की आप सभी को बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आज हम आपको सोशल फार्मेसी के एक्सपेरिमेंट नंबर 5 के बारे में बात करेंगे। आप सभी को पता है कि एक नया सब्जेक्ट है और इसमें थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल भी है। आपको मैंने पिछला प्रैक्टिकल फैमिली प्लानिंग का बताया था, सारी चीज़ें उसमें आपको बताई थी। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने लिख लिया होगा। आज बात करेंगे हम आपके सोशल फार्मेसी के एक्सपेरिमेंट नंबर 5 के बारे में। सोशल फार्मेसी एक्सपेरिमेंट नंबर 5 क्या है? इसमें आज आपको, हालांकि पता तो सभी को है कि हम करते क्या है, लेकिन ये सीखना है कि जब हम खांसे अथवा छींके तो हमें किस प्रकार का व्यवहार या तरीका अपनाना चाहिए। यह एक ऑब्जेक्ट है आज आपका, एंड टू लर्न कफ एंड स्नीज एटीट्यूड। एटीट्यूड मतलब शिष्टाचार या व्यवहार कि हम किस तरीके से छींके या खांसे। आप सभी को पता है कि आजकल या पिछले कुछ सालों से हमें, जब से हमारा कोरोना आया है या कोविड काल चल रहा है पिछले 3-4 सालों से, तब से लेकर आज तक अधिकतर लोगों ने ये जान लिया होगा कि हमें कैसे खांसना है, कैसे छींकना है। ये तो उसके पहले तो अधिकतर लोगों को हाथ धोना नहीं पता था कि हाथ कैसे धोया जाता है? तो चूंकि आपका नया सब्जेक्ट में ये इंट्रोड्यूस हुआ है, उसी में एक ऑब्जेक्ट आपका है कि आपको कैसे छींकना है, कैसे खांसना है। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या करते हैं। तो आपका ऑब्जेक्ट टू लर्न कफ एंड स्नीज एटीट्यूड। रेफरेंस आप क्लास में आएंगे, जब आप क्लासेस चलेंगी तब आपको रेफरेंस दे देंगे। बात करते हैं थ्योरी। तो थ्योरी में बात करें हम कि खांसना और छींकना क्या है। देखिए, खांसना और छींकना एक सामान्य रूप से हमारे शरीर की एक नेचुरल चीजें है, नेचुरल प्रक्रिया है जो किसी एलर्जी अथवा किसी इंफेक्शन के कारण होता है। मतलब एक बीमारी कब बनती है? जब ये एक अधिक हो जाए। ये छींकना तो एक नेचुरल क्रिया है, अचानक छींक आ जाती है, लेकिन खांसी अगर सामान्यतः आती है तो ठीक है। लेकिन अगर खांसी किसी बीमारी का लक्षण है, किसी बीमारी का सिम्टम है, तो ये खतरनाक है। क्योंकि जब हमें इन्फेक्शन होता है वायरल या बैक्टीरियल, तो हमें खांसी आती है, छींक आती है। तो उससे होता क्या है कि जो वो वायरस या बैक्टीरिया होता है, हमारे बोलने, खांसने, छींकने से वातावरण में फैलता है। और वातावरण में फैलता है या फिर जब हमारे सामने कोई होता है, उससे हम बात करते हैं, तो उस वक्त हमारा जो बोलते हैं, खांसते हैं, छींकते हैं, तो उस हमारे बोलने, खांसने, छींकने से भी वो बैक्टीरिया, वायरस वायु के माध्यम से, ड्रॉपलेट के माध्यम से दूसरे तक जा पहुंचते हैं। तो इस तरीके से हम, जब हमें कोई इन्फेक्शन हो, वायरल इन्फेक्शन हो, तो हमें छींकें आ रही हो, खांसी आ रही हो या कुछ ऐसी चीजें हो जो हमें नहीं करना चाहिए, तो उस वक्त हमें ध्यान रखना चाहिए कि यदि हम भीड़ भाड़ वाली जगहों में हैं या ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे हमें हमारे छींकने, खांसने से इन्फेक्शन फैल सकता है, स्प्रेड हो सकता है, तो उसको हम एक अपने मैनर के तहत थोड़ा सा कम कर सकते हैं। तो आज आपको यही सीखना है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि हमारे खांसने, छींकने से होता है। आपको पता है जब हम खांसते हैं, छींकते हैं, तो हमारे मुंह से, नाक से जब बोलते हैं, विभिन्न प्रकार के अनविजिबल ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, ड्रॉप निकलती हैं, जो हमारे वायरस अथवा बैक्टीरिया से मिले होते हैं, सने होते हैं। सिंपल तरीके से यदि हम बात करें कि जब हम खांसते हैं कई प्रकार की होती है खांसी, लेकिन एक नॉर्मल खांसी जब हम खांसते हैं किसी इन्फेक्शन के दौरान, तो होता है क्या है कि हमारे मुंह से लगभग 3000 ड्रॉपलेट्स, यानी 3000 ड्रॉपलेट्स, बहुत ही ऐसी ड्रॉपलेट्स जो हमें दिखाई नहीं पड़ती हैं। कभी कभी तो जो आपके सामने वाला जब हम खांसेंगे, छींकेंगे तो उस पर बूंदें पड़ जाती हैं, तो चलो मान लिया कि अरे बहुत गंदा है, बहुत गंदा तरीके से छींक दिया, खांस दिया। लेकिन जब हम नॉर्मली खांसते हैं
किसी इन्फेक्शन, तो ये 3000 यानी कि आपके 3000 ड्रॉपलेट्स बाहर निकलती हैं। और जब यही प्रक्रिया हम छींकते वक्त करते हैं, यानी कि हमें छींक आ गया, छींक आ गई हमें, तो इस छींक के दौरान हमारे मुंह से नाक से मिला के कम से कम 40,000 ड्रॉपलेट्स 40,000 ड्रॉपलेट्स बाहर निकलती हैं। और ये ड्रॉपलेट्स इन्फेक्शन फैलाने के लिए बहुत ही काफी है, जो हमारे खांसने और छींकने से वातावरण में फैल जाते हैं, या जिससे हम सामने बात कर रहे होते हैं उस पे जा मिलते हैं, उसके फेस पे, उसके चेहरे पे, उसके कपड़े पे जाके गिरते हैं, और फिर अगला व्यक्ति भी इन्फेक्टेड हो जाता है। तो हमें इस कड़ी को तोड़ना है कि अगर हमें है तो हमें ही रहे, हम ही ठीक हो जाएं, दूसरों को न फैले। इसके लिए कुछ तरीके, कुछ मैनर आपको अपनाने चाहिए खांसते और छींकने में, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं कि हमें किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए जब हमें छींक अथवा खांसी आए। तो आपकी थ्योरी होगी, हालांकि जो प्रैक्टिकल कैसे लिखना है आपको हम बता दे रहे हैं, पीडीएफ भी आपको हम दे देंगे, आप अच्छे से लिख लीजिएगा। अभी जो आपको हम समझा रहे हैं वह समझो। ये सारी चीजें हो गई। आप देखते हैं वो कौन कौन से तरीके हैं, मैनर हैं, जिनके थ्रू हम अपना बचाव या लोगों का बचाव खांसने और छींकने से कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। ये आपके सामने कुछ मैनर्स हैं, कुछ तरीके हैं, कुछ एटीट्यूड हैं, जिनको हमें खांसते और छींकते वक्त अपनाना चाहिए। चलिए देखते हैं। लाइट थोड़ी सी धुंधली लग रही होगी क्योंकि लाइट चली गई है, इसलिए चलिए। पहला क्या है हमारे पास, जब हमें खांसी और छींक आए तो क्या करना चाहिए, स्टे फार अवे। मतलब जब हमें लगे कि हमें खांसी और छींक दोनों में से कोई एक महसूस हो रहा हो, तो अगर हम भीड़ भाड़ वाले जगहों पे हैं तो हमें लोगों से थोड़ा दूर हटके खड़े होना चाहिए, ठीक। मतलब लोगों के पास ही के सामने किसी से बात कर रहे हैं, ठीक, लोगों के पास नहीं, दूर खड़े होके, ठीक। एक ये हो गया। तो दूसरा पॉइंट है, डू नॉट रफली क्लियर योर नोज एंड थ्रोट। मतलब खांसने और छींकने के बाद मान लिया कहीं सर्दी जुकाम है, कुछ है, छींके आ रही हैं, अब आपने छींक दिया, अब आपकी नाक गंदी हो गई, पता चला कुछ नहीं है आपके पास, उठा के साफ कर दिए, इधर नाक लगा है, इधर लगा है, यहाँ लगा है, तो इससे लोग भी आपसे जो है की दृष्टि से देखेंगे और कुछ हो भी नहीं पाएगा। मतलब आपको बहुत ही खराब तरीके से अपने नोज और गले को साफ नहीं करना है, बल्कि ऐसा मैनर अच्छे से साफ करना। ये नहीं कि आप कुछ भी पहने और ठीक आगे कुछ भी करते, काम खत्म, बह रही है ना, फिर खड़े हो गए पब्लिक में, खड़े इतने जोर से गला साफ करो कि लोग डर जाएं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको अपनी नोज और गला बहुत क्लीन तरीके से साफ करना चाहिए। अब बात करते हैं नंबर 3 पॉइंट की, कि आप भीड़ भाड़ में हैं, आप कुछ देखो, होता क्या, छींक आती है तो अमूमन अचानक आ जाती है, लेकिन अगर खांसी आ रही है, छींक आपको महसूस हो रहा है, भीड़ भाड़ जगहों में है, बस है, ट्रेन में है, पब्लिक में है कहीं, तो आप जैसे ही आपको महसूस हो, आप टिश्यू पेपर, रुमाल नहीं निकाल पा रहे हैं, तो अपना एल्बो यूज करेंगे। छींक आ रही हो या खांसी, अपना एल्बो यूज करेंगे, ठीक है, एल्बो यूज कर लिया। ये एक मैनर है आपके खांसने और छींकने का। अगला बात आती है, अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं भीड़ भाड़ जगहों पे हैं, कहीं हैं, तो आप कोशिश करें, अगर आप इन्फेक्टेड हैं तो टिश्यू पेपर साथ में आजकल लोग रखते हैं, जब से कोरोना शुरू हुआ है, खांसने छींकने के लिए टिश्यू पेपर का यूज करें साफ करने के लिए, और उस टिश्यू पेपर को आप एक मेडिकल कचरा के रूप में डिस्पोज करिए। नहीं कि टिश्यू पेपर हमने नाक, पोछी, गला साफ या कहीं फेंक दिया, ऐसा नहीं है। आप उसको अच्छे से यूज करने के बाद, नाक साफ करने के बाद, गला साफ करने के बाद, लाइट आ गई, कुछ सही दिख रहा होगा, तो सारा कुछ साफ करने के बाद उस टिश्यू पेपर को मेडिकल के हिसाब से डिस्पोज करना चाहिए।
लाइट क्यों चलेगी? तो डिस्पोज करना चाहिए एक मेडिकल कचरे के रूप में, उसको डस्टबिन में डालना चाहिए, जैसे मेडिकल के हिसाब से टिश्यू पेपर को डिस्पोज करना चाहिए। ठीक, ये बात हो गई। अब मेडिकल कचरे को डिस्पोज करने के बाद अगला आपका कह रहा है वॉश हैंड। हैंड कैसे साफ करना है, कैसे नहीं करना है, ये मैंने आपको पिछले प्रैक्टिकल में बताया था, आपका हुआ होगा। तो हैंड वॉशिंग जब से कोरोना शुरू हुआ सबको पता है कैसे किस तरीके से धोना है। मैंने आपको क्लास में भी, आपके लैब में भी बताया था कि कैसे साफ करना है। तो आपको हाथ अच्छे से साफ करना है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात आप सभी को पता है कि जब से पिछले 3 सालों से आपके हमारे बीच में कोविड हुई है बहुत ही, तो केवल कोविड से बचने के लिए ही नहीं, बल्कि जब हमें खांसी या छींक की संभावना हो तो भी मास्क का प्रयोग करना चाहिए। अगर आप इन्फेक्टेड हैं तो भी मास्क का प्रयोग करना चाहिए, भले आप वायरस कोरोना से ग्रसित हो या न हो। अब सिंपल सा इन्फेक्शन आपको है जिसमें खांसी आ रही हो, छींकें आ रही हो, तो आप मास्क का प्रयोग कर सकते हैं। मास्क आपका अच्छी क्वालिटी के होना चाहिए, जिसको अमूमन कहते हैं 95N अथवा N या 99N। ये मास्क आपके बहुत ही बेहतर तरीके से होते हैं। आजकल लोग कपड़े का बना हुआ सर्जिकल मास्क या सर्जिकल मास्क कपड़े का बना हुआ घर करना चाहिए, लेकिन आप इन्फेक्टेड अगर हैं तो आपको N95 मास्क यूज करना चाहिए या N99। इन सब सारी चीजों के बाद एक चीज और मैनर आपको सिखाता है कि सब कुछ करने के बाद होता क्या है। आपने देखा होगा कि लोग मुंह लगा के हाथ लगा के छींक लिए, फिर इसी से पूरा चेहरा अपना पोंछ लिया, तो क्या फायदा होगा? इसलिए आप अपने हाथ का प्रयोग जब भी करें अगर ऐसे छींकने में, तो हाथ आपको अच्छे से साफ करना है। ये नहीं कि छक कर लिए और जेब में डाल लिए बढ़िया, ठीक, ऐसा नहीं करना है। आपको अपने हैंड की सफाई कहीं चेहरे पे नहीं लगाना है, कहीं कपड़े में नहीं लगाना है, जब तक आप हाथ अपना धो न लें छींकने के बाद। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको इस प्रैक्टिकल में जाननी और लिखनी थी। जान आप गए होंगे, लिखने का काम आपको PDF में मिल जाएगा, वो कर लीजिएगा। ओके, चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। ओके, थैंक यू सो मच।